व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बिल्कुल ठीक होंगे। आज हम बनाएंगे बेसन की स्वीट जो नज़ला ज़ुकाम के लिए, खांसी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो रेसिपी स्टार्ट करते हैं। फ्लेम मैंने ऑन कर लिया। पतीली में हम 2 चम्मच बेसन ऐड करेंगे और इसे गोल्डन ब्राउन करेंगे। मुसलसल हमने इसका चम्मच हिलाना है ताकि जो बेसन है वो जल ना जाए। मीडियम फ्लेम पे हम इसे पकाएंगे। ये देखें, कलर इसका जो है ना चेंज हो गया है। इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं। ऐसा कलर होना चाहिए। उसी पतीली में हम 2 चम्मच देसी घी ऐड करेंगे। अगर आपके पास बटर है तो आप बटर यूज़ कर लें। तो 2 इलायचियाँ लेंगे, इसमें ऐड करेंगे और जो हमने बेसन बनाया है, ब्राउन किया है, वो इसमें ऐड करेंगे और इसे अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। एक कप दूध ऐड करेंगे और चम्मच मुसलसल हिलाना है हमने ताकि जो है ना वो गुठलियाँ ना बन जाएं इसके अंदर। ये ज़बरदस्त है, बहुत ही ज़बरदस्त बनती है। और अगर आप छोटे बच्चों को भी, जो जवान है वो बुज़ुर्ग हैं हमारे, उनको भी अगर हम बना के ये खिलाएं तो बहुत ही फ़ायदेमंद है ये देखिए गाढ़ी होना शुरू हो गई है ये। इसको इतना पकाना है हमने कि ये हल्की हल्की गाढ़ी हो जाए। 2 चम्मच चीनी इसमें ऐड करेंगे। तो मैंने इसमें चीनी इसलिए ऐड नहीं की क्योंकि मैंने शुगर फ्री गोलियां ऐड करनी है इसमें। जब ये आपने खानी है तो कोशिश करें कि रात के टाइम खाएं, क्योंकि इसके खाने के 10 मिनट तक कोई पानी वगैरह नहीं पीना हमने। तो ये तैयार हो चुकी है। तो मुझे दुआओं में याद रखिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।